क्या आप जानते हो दुनिया में एक ऐसी झील है जिसके पानी से इंसान और जानवर दोनों पत्थर बन जाते हैं। लेकिन क्या वो सच में पत्थर बन जाते हैं? नहीं, इसका रीजन कुछ और है। चलो बताता हूँ। सबसे पहली बात, इस झील का नाम है लेक नेट्रोन। इसके पानी में दो मेन केमिकल्स होते हैं, पहला सोडियम कार्बोनेट और दूसरा सोडियम बाइकार्बोनेट। ये दोनों मिलकर पानी को बहुत ज्यादा खारा बना देते हैं और पानी जब ज्यादा खारा हो जाता है तो ये पानी स्किन और आंखों को डैमेज कर सकता है। अब असली प्रोसेस समझो। अगर कोई पक्षी या जानवर इस पानी में मर जाए तो नॉर्मली बॉडी सड़ जाती है, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होता क्योंकि ये केमिकल्स बैक्टीरिया को काम नहीं करने देते, इसलिए बॉडी नहीं सड़ती है। फिर धीरे धीरे पानी में मौजूद मिनरल्स बॉडी पर जमने लगते हैं और बॉडी को हार्ड बना देते हैं। यही रीजन है कि वहाँ कोई पक्षी या जानवर पानी के नीचे आने पर पत्थर जैसा दिखने लगता है। आपको फैक्ट कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके जाना।